बोले 3 2 1 खेल के जीत। जल्दी जल्दी शुरू हो गया भाई। कमन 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 वापस वापस बंद बंद बंद। सारी हीरोइन मैच कर लिया उसने। ओके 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 ठीक है 24 सेकंड बाकी हैं, 24 सेकंड बाकी हैं। सही है सही है सही है। रोक दे। बंद करो उसको, बंद करो बंद करो बंद करो बंद करो। हाँ जी, फुल सेट, गुड कर, गुड लड़के, गुड 47 सेकंड्स में। अच्छा स्कोर है भाई, 47 सेकंड्स में किया है उसने। पता है उसको, पता है, बाल शाल सेट कर रहा है। गुड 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 स्कोर 47 सेकंड्स। देखते हैं अभी बाकी पार्टिसिपेंट्स ये टाइम बीट कर सकते हैं या नहीं। यहाँ खड़े हो जाओ, आ जाए नंबर 2। 47 सेकंड्स का टाइम है जीतने के लिए। 47, 46 या उससे कम। ओके ऑलराइट, शुरू करवाऊं? ऑलराइट ऑडियंस को मेरे साथ बोले 3 2 1 खेल के जीत। कम ऑन। सात सेकंड हो चुके हैं। गुड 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 गुड, शाबाश, कीप गोइंग कीप गोइंग। सही है सही है। ये क्या करिए? Oh no! Oh no! 49 seconds. 2 सेकंड, सिर्फ 2 सेकंड। भाई 2 सेकंड से हारे यार, 10 से हारना तो हारना होता है। वेल डन, वापस जा सकती हैं। ओके, इसको बंद कर दे डब्बों को। जल्दी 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 जल्दी। अभी तक जीत रहे हो तुम। 47 सेकंड्स। गुड, देखते हैं। ले आए इनको। गौर से सुनिएगा मेरी बात। 47 seconds is the time to beat। जीतने के लिए 46 या उससे कम। शुरू करवाऊं? ओके ऑडियंस मेरे साथ बोलो 3 2 1 खेल के जीत। Come on, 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 let's go, let's go, let's go। ये क्या हो रहा है? बंद तो कर दो। वापस बंद कौन करेगा? ये क्या कर रही हो? हाँ ठीक है ठीक है। नहीं नहीं, ठीक है ठीक है। नहीं, ये क्या हो रहा है? वापस कौन बंद करेगा? ठीक है ठीक है। नहीं नहीं नहीं, बंद करो बंद करो। ये क्या कर रही हो? रोक दे। ये कर क्या रही थी तुम? भाई मैच कर रहा है, खोल के बंद करना था, खोल के बंद करना था। खोलती जा रही थी, खोलती जा रही थी, खोलती जा रही थी। कोई नहीं कोई नहीं, 47 सेकंड्स का टाइम था, नहीं कर पाई तो वापस जा सकते हो। लड़के नाम बताओ अपना। आसिफ। आसिफ भाई, आसिफ के लिए बहुत सारी तालियां। क्या बात है, आसिफ लड़कों का नाम रोशन किया। वेल डन वेल डन वेल डन भाई। क्या दे तुम्हें, क्या दे तुम्हें, क्या दे? भाई की दे दें। दूंगा तो किसको लेके जाओगे? दूंगा तो राइड पे किसको लेके जाओगे? ले जाएंगे यार, जिसको ले जाएंगे। वो जिसका नाम लिया था पहले? नहीं नहीं नहीं, अभी जो दोस्त बैठी है उसको। अच्छा अभी जो दोस्त अभी जो दोस्त बैठी है उसको। आसिफ सही है भाई, सही है। ले आए आसिफ की मोटर बाइक।